आज हम बना रहे हैं पास्ता मेरे स्टाइल में। मेरे बच्चों को पास्ता बहुत पसंद है, लेकिन मैं सिंपल तरीके से ही बनाती हूँ। आओ देखते हैं। मैंने ले लिया है 300 ग्राम पास्ता। अब मैं रख दूँगी पानी उबाल। गैस ऑन करेंगे, फिर हम रखेंगे पानी को अच्छे से गर्म होने देना है। उसमें मैं डालूँगी थोड़ा नमक, हाफ टी स्पून जितना नमक। पानी में अच्छे से उबाल आने देंगे। अभी पानी हमारा अच्छे से उबल चुका है। पास्ता डालने के वजह से हम चलाते रहेंगे। इसको होने देंगे। हम फिर बाद में चेक करेंगे ये नरम होता है या नहीं। इसी तरह से हम चेक करके डाल देंगे। आप देख सकते हो हमारा पास्ता अच्छे से हो चुका है। अब हम चेक कर लेंगे। बहुत अच्छे से हो चुका है। अब हम इसको छन्नी की मदद से छान लेंगे। अब मैं इसमें पास्ता से इसी तरह से छान लेंगे। वेस्टेड पानी में हर साइड में रख दूँगी। उसमें डाल दूँगी ऑयल, 1 टेबल स्पून जितना ऑयल। मैं इसे अच्छे से अब ऐसे मिक्स कर दूँगी। इससे क्या होता है कि हमारा पास्ता चिपकता नहीं है। ऑयल डालने से थोड़ा वो छोटा छोटा अब हम देखेंगे आगे की प्रोसेस। इसे हम अब साइड में रख देंगे। पास्ता बनाने के लिए मैंने लिया है, एक है ऑनियन, एक है बारीक चॉप किया हुआ गार्लिक, हरा धनिया, और यह है कैबेज, और मैंने लिया है ग्रीन चिली, फिर है पास्ता और पिज़्ज़ा सॉस है, ये है पास्ता मसाला। चाइनीज़ फ्लेवर देने के लिए मैंने लिया है सोया सॉस और रेड चिली सॉस। मेरे बच्चों को चाइनीज़ फ्लेवर में पास्ता पसंद है, इसलिए गैस ऑन कर लेंगे। फिर पैन को गर्म होने देंगे। और मैं डालूंगी इसमें ऑयल, 3 टेबल स्पून जितना ऑयल।
पास्ता मसाला अपने टेस्ट के हिसाब से मैं लूँगी 2 टेबलस्पून जितना पास्ता मसाला। मिक्स कर देंगे। उसमें डाल दूँगी नमक, अपने टेस्ट के हिसाब से डालना है। याद रखना सोया सॉस में भी नमक होता है और मसाले में भी तो थोड़ा ही डालना है अपने टेस्ट के हिसाब से। और मैं डालूँगी उसमें इसे मिक्स कर देंगे। देख सकते हो पास्ता कितना अच्छे से रेडी हो चुका है। अब मैं इसके कर लूँगी सर्व। हमारा पास्ता रेडी हो चुका है। देख सकते हो आप कितने अच्छे से रेडी हो चुका है। आ जाओ आप भी खाने के लिए। अगर मुझसे कोई गलती हो जाए तो मुझे माफ़ कर देना। ओके फ्रेंड्स, बाय।